स्टॉप स्टॉप, पुलिस चेकिंग, गाड़ी साइड में लगा जरा यो, चालान होगा इसका। अरे कहे का चालान साहब? आर्या हूँ, बताऊंगा। ला पहले डीएल दिखा जरा। तो योरिया साहब डीएल। डीएल तो ठीक है पर इंश्योरेंस एक्सपायर है तेरी गाड़ी का, चालान होगा कम से कम 2000 का। अरे साहब कुछ ले दे के कर लो। हाँ तो कर ले देगा, मैं कब मना कर रहा। और क्या मैं यहाँ दोपहर में धूप सेकने हूँ खड़ा। ला 1000 रुपए दे। साहब कुछ कम कर लो। कम, यहाँ कोई सब्जी मंडी चल रही, क्या कम कर लूँ? देने दे, नहीं तो चालान काट दूंगा। अरे लो साहब। एम्बुलेंस स्टॉप स्टॉप स्टॉप, रोक ले, पलट दूंगा। मेरा दूसरा है टाइम। बंद कर इसका सायरन, जब तक साले इसमें पेशेंट ना बैठ जाना कोई। हु मत करा दिए इससे, पब्लिक को परेशान करने के लिए। निकल आगे ले, कैसा खाली पिल्ली ले फिर यार।